बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सब दोस्त? ठीक ठाक हो? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक ठाक होंगे अल्लाह ताला के रहम करम और फजल के साथ। प्यारे दोस्तों, मैं मोहम्मद शादेब बात करूँ डेरा गाजी खान से। अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों, सबसे पहले आज आपको दिन और तारीख बता देता हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मंगल का दिन है, 24 तारीख 9वां महीना 2024। मेरे प्यारे व्यूवर्स, आज भी हमेशा की तरह आज आपको 7 जानवर, ज़्यादा बड़ी लाट नहीं दिखाता जिस तरह से लोग आपको दिखाते हैं, लेकिन हम आपको छोटी छोटी लाटें दिखा रहे हैं। बिल्कुल ही ज़बरदस्त रोड क्लास जानवर हैं, सारी की सारी 2 दांत की बकरियां हैं माशाल्लाह से। और ये जो ब्रीडर ऐड की है ये अभी 10 से 11 महीने का, अभी ये 2 दांत नहीं हुआ। और जो बकरियां मेरे भाई सारी की सारी कराशुदा हैं और 2 दांत हैं, 1 साल से यानी कि 14 महीने वाली 15 महीने वाली पट्टे हैं। सारी की सारी खूबसूरत और ओरिजिनल कलर के अंदर है। इसके अंदर 4 जानवर जो है ना मेरे प्यारे दोस्तों अबलक प्रिंट के अंदर हैं और 3 जो है ना ये प्योर राजनपुरी के अंदर हैं। तो मेरे भाई रेट जो सुनेंगे आप लोगों का दिल भी खुश होगा कि शादेब भाई आज ऐसी ऑफ़र आप लाए तो कहाँ से लाएं। मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह से पहले जब भी रिक्वेस्ट करूंगा आपसे, पहले जब भी माल लो वीडियो कॉल में बंदे से बात करो, माल देखो, या अल्हम्दुलिल्लाह से पेमेंट लगवाओ तो बैंक अकाउंट में लगवाओ। अगर आप लोग खुद आना चाहो, आप लोग यहाँ पे आके खुद आके यहाँ पे आके विज़िट करो कि अल्हम्दुलिल्लाह से शादेब भाई हम आपके फार्म का विज़िट करना चाहते हैं। बकरियों के आपको हवाने दिखा देता हूँ मेरे भाई। 1.5 महीने से 2 महीने की माशाल्लाह से नंबर 1 पे आ रही है। और मेरे प्यारे व्यूवर्स, ये आ रही है नंबर 2 पे। हवाने आप लोग चेक कर लें, ये आ रही है नंबर 3 पे और ये 4 नंबर पे आ रही है। और मेरे भाई माशाल्लाह से ये आ रही है नंबर 5 पे। और ये बड़ी राजनपुरी पट्ठ आ रही है नंबर 6 पे। ये 6 पट्ठे हैं मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह से, बहुत ही ज़बरदस्त रोड क्लास चीज़ें हैं। एक जो अबलक प्रिंट का बकरा जो ऐड करके दिया है वो भी आप लोग रेट सुनेंगे, इंशाल्लाह से आपका दिल खुश होगा। मेरे भाई वैसे हक तो बनता है 40,000 रुपये रेट, लेकिन 40 भी नहीं, 38 भी नहीं, 35 भी नहीं मेरे भाई। आज आपको बम्पर प्राइस मिलने वाली है शादेब गोट फार्म की तरफ से। नंबर नोट कर लें, 0331473970 वाले पर रब्ता करें। छोटे भाई वकास का नंबर लिख लें, 0314 687 1179 वाले पर रब्ता करें। आज हर बंदा वीडियो लगाएगा, लेकिन जिस तरह की गोट आपको शादेब गोट फार्म पे मिलेंगी, क्वालिटी देखे मेरे भाई, चीज़ को ना देखो, पैसों को ना देखो, अच्छी मियार का जानवर लो, अल्हम्दुलिल्लाह से आपको पता चलेगा। वैसे तो मेरे भाई हम बाज़ार में जाते हैं ना, हम कहते हैं जी हम मोबाइल लेंगे 3 लाख वाला, कपड़े लेंगे कम से कम 10,000 वाला है। मेरे भाई ये रिज़्क़ हलाल है, अच्छी चीज़ रखोगे इसमें हमेशा कामयाबी पाओगे, कभी भी नुकसान नहीं करोगे। दोगला माल लोगे ना उसका कोई फ़ायदा नहीं है मेरे भाई। जानवरों की क्वालिटी और जानवरों का मियार देखो, A1 क्वालिटी के जानवर है मेरे भाई, ओरिजिनल तोता नाक के अंदर। अभी भाई को बोलता हूँ आपको एक एक करके जानवर दिखाता जाए यार, एक एक करके जानवर दिखा अपने दोस्तों को, फिर मैं अपने दोस्तों को रेट भी बताता हूँ मेरे भाई। मेरे दोस्तों माशाल्लाह से नंबर 1 पे बब्बर शेर आ रहा है, जनूबी पंजाब का बब्बर शेर। अल्हम्दुलिल्लाह से जब इसकी कुर्बानी पे तैयारी होगी ना, अल्लाह ताला के हुक्म से यही बकरा आप 2.5 लाख रुपए का सेल करेंगे। मैं ऐसी बढ़ के नहीं मारता मेरे भाई, चीज़ की क्वालिटी और ख़ूबसूरती आप दोस्तों के सामने मेरे भाई। ये ब्रीडर है माशाल्लाह से, फुल अच्छी क्वालिटी का है। और इसका सीना देखें कितना चौड़ा है मेरे भाई। अकेला अकेला बकरा आप लोग देख सकते हैं, मंडियों में इस तरह के बकरे की कीमत कम से कम मेरे भाई 55,000 रुपये मांगते हैं, लेकिन आपको पुट्ठे में आज जा रहा है सिर्फ और सिर्फ 32,000 रुपये में मेरे भाई। ना 38 ना 35 ना 40, 32,000 रुपये में। खुश नसीब भाई फ़ायदा उठाएं, गबन कराशुदा बकरियां, लेकिन रेट जो होगा वो खाली का होगा। ये बकरे आपको साथ दे रहे हैं ताकि नेक्स्ट जब ये बकरियां बच्चे दें तो आपको ब्रीडर आपके पास मौजूद हो। नंबर 1 पे आ रहा है, 2 नंबर वाली दिखा यार, अच्छी से अच्छी चीज़ें लेके दोस्तों को दिखा। ये मेरे भाई पटेरी के अंदर आ रही है, बिल्कुल ही ज़बरदस्त रोड क्लास चीज़ है। प्रिंट देखें आगे इसका, शेरा प्रिंट जैसे नाक, और बिल्कुल ही क्वालिटी देखें। अल्लाह ताला ने इसको कितना हुस्न दिया है। 2 दांत की पट है मेरे भाई, अकेली पट कम से कम 40,000 रुपये की है, लेकिन मैं आपको बकरे का भी रेट सेम दे रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। हालांकि जो अकेला बकरा है उसकी डिमांड जो फाइनल है वो 55 है, लेकिन आपको आज आपका भाई एक स्पेशल गिफ्ट के तौर पर रेट दे रहा है ताकि आप लोग फार्मिंग कर सकें मेरे भाई। जो नए दोस्त हैं, 15, 20, 30, 40, 50 जानवर आप लोगे अल्हम्दुलिल्लाह से, उससे बेहतर है आप 1 नंबर क्वालिटी के 7 से 8 जानवर लो, आप उनका शौक़ करो और अच्छी चीज़ का फ़ायदा उठाओ मेरे भाई। ये नंबर आ रही है 2 पे, इसको बकरे के साथ ऐड कर यार। ये देखें 2 दांत की बड़ी पट्टें। 4 से 5 महीने वाला जानवर का रेट होता है 20,000, 22,000, 25,000। 3-4 महीने उसके ऊपर खिदमत होती है, लेकिन हम आपको यही जानवर दे रहे हैं 32,000 रुपये में। आपकी मेहनत भी होगी अल्हम्दुलिल्लाह से, आपको 5 से 3 महीने 4 महीने के अंदर फ़ायदा भी हो जाएगा जल्दी। यानी कि कोई दोस्त ऐसे होते हैं ना जो कहते हैं कि शादेब भाई हमें जल्दी से जल्दी यानी कि प्रॉफिट हासिल करना चाहते हैं, जल्दी कोई चीज़ आगे बढ़ाना चाहते हैं, कुछ सेल परचेज का काम करना चाहते हैं। आप अपने इलाके में इसको साल भर ना रखो मेरे भाई, 5-6 महीने ना रखो। ये आपके इलाके में लाहौर हो,
गुजरावाला हो, पिंडी, इस्लामाबाद, जफरवाल, नारेवाल, शकरगढ़, पूरे पाकिस्तान के अंदर इस तरह की चीज़ की कीमत मेरे भाई हज़ारों में नहीं लाखों में होती है, लेकिन आपका भाई आपको हज़ारों में दे रहा है। अल्लाह ताला ने इसको कितना हुस्न दिया है। ये देखें, चश्मा निशानों के अंदर है, दोनों आईज़ है माशाल्लाह से ब्लैक के अंदर आ रही है, लेकिन फेस देखें और ब्यूटी देखें माशाल्लाह, इसकी क्वालिटी देखें। ये मेरे प्यारे दोस्तों आ रही है नंबर 3 पे। मियार जानवर का आप लोगों ने देखना है मेरे भाई। डेरा गाजी खान में मैं नहीं, तकरीबन 50 बंदे वीडियो लगाते हैं, लेकिन अच्छी क्वालिटी का जानवर आप लोग लें, मुझसे ना लें, जिस बंदे से भी लें अच्छी क्वालिटी का जानवर लें। लालच में ना आया करो कि यार ये 20,000 वाला जानवर मिल रहा है, मेरे भाई उसका जानवर का 20,000 का रेट होगा, उसकी क्वालिटी भी उतनी जितनी होगी। इसको यार इसके साथ खड़ी करके दिखाओ। ये देखिए मेरे भाई, हम आपके लिए मेहनत करते हैं। लोग मुझे कहते हैं भाई आप वीडियो लंबी बनाते हो। मेरे भाई लंबी वीडियो बनाते हैं तो आपके लिए कोई अच्छी चीज़ें दिखाते हैं ना। 32,000 रुपये में क्या मिलता है मेरे भाई? ये गोश्त का हिसाब भी देखा जाए 2,200 रुपये किलो गोश्त का रेट है, लेकिन आपका भाई आपको गोश्त के रेट से भी कम दे रहा है अल्हम्दुलिल्लाह से। मेरे भाई ये आ रही है प्योर अब्लक प्रिंट के अंदर चीज़ आ रही है। इसकी क्वालिटी और इसकी खूबसूरती आप दोस्तों के सामने है। ये मेरे भाई आ रही है नंबर 4 पे। पठ देख सकते हैं, ये भी 2 दांत है। आज खीरा जानवर सिर्फ एक पठ है इसके अंदर, बाकी सारी 2 दांत हैं, वो भी आपको दिखाता हूँ। इसके साथ इसको भी ऐड करो यार। मेरे प्यारे दोस्तों ये आ रही है प्योर राजनपुरी चीज़ माशाल्लाह से। ये भी खीरी खड़ी है, दांत दिखाना इसके, सॉरी उनके दांत नहीं दिखा सके, वो 2 दांत थी। खीरी बच्ची है अभी माशाल्लाह। पठ की हाइट, लेंथ और क्वालिटी देख लें। अकेली पट कम से कम मेरे भाई 40,000 रुपये की है, लेकिन आपका भाई इसको भी आपको 32,000 रुपये में दे रहा है। इसलिए दे रहा है ताकि हमारे दोस्त कोई अच्छी चीज़ का शौक़ करें और अपने दोस्तों को भी शौक़ करें माशाल्लाह से। आप लोग अपने फार्म पे अपने इलाके में ये चीज़ रखना, अल्हम्दुलिल्लाह से लोग आपसे पूछेंगे यार ऐसी चीज़ आपने यार मंगवाई कहाँ से है, तो आप मेरा नंबर दोगे यार हमने डेरा गाजी खान से शाहजेब भाई से चीज़ें मंगवाई है। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये आ रही है नंबर 5 पे। बिल्कुल ही गोल फेस के अंदर है मेरे भाई, कमाल की चीज़ है। अल्लाह ताला ने इसको भी बहुत ही हुस्न दिया है मेरे भाई। आज बहुत दिनों के बाद ये वीडियो लगा रहा हूँ, तकरीबन 2 महीने के बाद मैं पट्ठों की वीडियो लगा रहा हूँ। इसको भी इनके साथ ऐड कर यार, ये बीच में खड़ी कर, ये ऐसे माशाल्लाह। ये मेरे भाई आ चुके हैं 5 जानवर। अब अलग अलग दिखा रहा हूँ ताकि अगर आप लोग फ़र्ज़ करें कार्गो पे भी मुझसे मंगवाते हैं ना, तो आपको ये ना लगे कि शाहजेब भाई ने वीडियो में क्या चीज़ दिखाई है और हमें भेजी क्या है। तो मेरे प्यारे व्यूवर्स ये माशाल्लाह से 5 जानवर आ चुके हैं। और अभी आपको एक अबलक प्रिंट की शेरा प्रिंट के अंदर फीमेल दिखाता हूँ, फिर राजनपुरी वाली दिखा के फिर सारी लाट एक साथ दिखाता हूँ। माशाल्लाह मेरे भाई सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला ने इसको भी कितना हुस्न दिया। ये भी आप लोग चीज़ देखें, कितनी प्यारी चीज़ है, ब्लैक शेरा प्रिंट के अंदर आ रही है। इसका वज़न देख यार, कमर चेक करा ज़रा, ये देखें मेरे भाई। कोई ऐसा नहीं है कि कोई झूठ फरेब वाला काम नहीं होगा हमारा। दूर दूर से आपको वीडियो दिखाता हूँ ताकि आपको जानवर सही माने में नज़र आए। ये मेरे प्यारे दोस्तों आ चुकी है नंबर 6 पे। तो रेट फाइनल होगा, इसके अंदर मैं आपको कमी पेशी नहीं करूँगा, ये मैं आपको दोबारा रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। शर्मिंदा आप दोस्तों ने मुझे नहीं करना। अक्सर दोस्त फिर कहते हैं शाहजेब भाई 500 छोड़ दो, 1000 छोड़ दो, ये बात नहीं होगी। इसको भी ले जाए यार इनके साथ। मेरे प्यारे दोस्तों माशाल्लाह से ये पठ आ रही है, अभी अंधेरा भी हो रहा है, मगरिब का टाइम होने वाला है। तो ये आ रही है नंबर 7 पे। तो अभी सातों के सातों जानवर आपको एक साथ दिखाता हूँ। ये आप लोग जानवर चेक कर लें मेरे भाई, सातों जानवर ये मेरे भाई अभी आप लोग देख लें। तो बाकी मेरे प्यारे दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आज की मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो। आपने इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर लाजमी करना है। इंशाल्लाह से मैं आपके लिए मज़ीद अच्छी और न्यू वीडियो लेकर आता रहूँगा। थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।